हाय गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल सूरज किंगडम। यार कुछ आज ऐसा हो गया ना कि मेरा जो कंप्यूटर है वो ख़राब हो गया, जिसके कारण मैं कुछ टाइम तक अपना वीडियो शूट नहीं कर पा रहा था, अपलोड ही नहीं कर पा रहा था, एडिटिंग वेटिंग। तो आज मैं जा रहा हूँ नेहरू प्लेस, अपना जो मेरा कंप्यूटर है वो ठीक कराने। ये ये रहा। ठीक है, इसमें कुछ अपडेट करवाएंगे, हार्ड डिस्क लगवाएंगे कुछ एक्स्ट्रा। ठीक है, और बाकी मिलते हैं आपको सीधा नेहरू प्लेस। हाँ यार, मैं भी मेन रोड पर खड़ा, मैंने अभी अपनी उबर बुक किया हूँ। ठीक है, अभी मेरी उबर आ रही है और मैं देख रहा हूँ आने वाली। जैसे ही आता है मैं आपको फिर आपका आगे बैठ के आगे आपको सीन दिखाऊंगा। सीन देखो, एंजॉय करो। ये हमारी गाड़ी आ गई। 5115। फाइनली मैं नेहरू प्लेस पहुँच चुका हूँ। ठीक है, अभी मैं निकला हूँ कैसे बाहर। ठीक है, ये देखो जब और नेहरू प्लेस मार्केट। चलो चलते हैं, कंप्यूटर थोड़ा ठीक करते हैं। इस बिल्डिंग का नाम है मोदी टावर। मतलब यहाँ जो है एक एक पार्ट ऑफ कंप्यूटर, जितने भी कोई प्रॉब्लम हो भाई। यहाँ जो है जिसके कंप्यूटर जाएंगे ना होना प्लीज़ बार ना है। ठीक है, नहीं तो यहाँ ऐसे रेट बोलेंगे। ये आपका कंप्यूटर मार्केट है, यहाँ पर मोदी टावर। खरीदना है, बेचना है भाई। क्या ये है आपका वो कंप्यूटर मार्केट। ठीक है, ये आप देख सकते हो। अब जो कंप्यूटर ठीक होता है ना, वो होता है ऊपर फर्स्ट फ्लोर पर। ठीक, तो अभी हमें ऊपर फर्स्ट फ्लोर जाना पड़ेगा। ठीक है, चलो चलते हैं। तो हाय गाइस, फाइनली जो मेरा कंप्यूटर था वो ऑलमोस्ट मतलब ठीक हो चुका है। ठीक है, हम बस इस तरह मार्केट घूम रहे हैं। आजा चलते ऊपर। अभी कंप्यूटर ज़्यादा ठीक करने के लिए मेरा कंप्यूटर ठीक हो चुका है। मैंने इसमें ज़्यादा चेंजिंग नहीं करवाया। ठीक है, मैंने उसमें 500 GB का एक हार्ड डिस्क लगाया उसमें, और 4 GB का रैम उसमें अपलोड करवाया मैंने भी। ठीक है, और बाकी चलते हैं। मैं सोच रहा हूँ एक बार एक स्पीकर ले लूँ, थोड़ा वॉल्यूम काम आ जाएगा। एक 512 GB का हार्ड डिस्क और एक 4 GB का रैम, बस वो अपलोड करवाया हूँ। बाकी फ्री होके भी चलते हैं। ये मेरा कंप्यूटर, इसमें मैंने कंप्यूटर चेक करवाया और अपना सॉफ्टवेयर चेंज करवाया। अच्छा, बस सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो रहा है। ठीक है, सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होती है फिर हम निकलते हैं अपने घर की तरफ। तब तक आप नज़ारे देखो मेरे साथ। चलो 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 चलो। आया फोटो लेते हैं थोड़ी देर। यार धूप कुछ ज़्यादा हो रही है। ठीक है, और मैं मास्क पहन लेता हूँ।
आप सही है। तो कंप्यूटर था वो ठीक हो गया, जैसा आप नीचे देख रहे हो या फॉर्म है, इसका मैं चेक करवाया। इसमें मैंने एक सॉफ्टवेयर लगाया है विंडोज 10 और हमारा 500 GB का हार्ड डिस्क है, 4 GB रैम है। क्या जब मैं कोई वीडियो अपलोड या एडिटिंग करता था उस दिन में थोड़ा हैंग होता, तो वो हैंग अपलोड करने के लिए फिर मैंने साथ वो चेंजेस करवा दिए। ठीक है, अब देखते हैं घर जाकर क्या इसका प्रोसेस है फिर चल। हम बैक फाइनली अभी मैं घर आ चुका हूँ और ये मेरा सिस्टम है। ठीक है, अभी मैं जस्ट 1 मिनट भी नहीं हुआ घर पहुँचे हुए। होते हैं रेडी होते हैं, फिर सिस्टम को इंस्टॉल करके दिखाता हूँ वापस से स्टार्ट करके। ठीक है, और ये मेरा एक नया कीबोर्ड भी लिया हूँ, कीबोर्ड, और ये मेरा करता हूँ इंस्टॉल। फिर मिलता हूँ वापस थोड़ी देर में रेडी होकर। जैसे आप मेरे पीछे देख रहे हो मेरा ये सिस्टम रेडी हो चुका है। आज मैं गया था नेहरू प्लेस और अपने सिस्टम में कुछ मैंने इसमें 500 GB इसमें हार्ड डिस्क एक्स्ट्रा लगाया मैंने, और 4 GB इसमें रैम मैंने लगवाया। और इसमें आपका विंडो भी मैंने इसमें अपलोड करवाया नया वाला। तो विंडो 10 है, पहले विंडो मेरे पास 7 था और विंडो 10 आ चुका है मेरे सिस्टम में। तो अब मेरा वीडियो एडिटिंग स्टार्ट हो जाएगा आज से। और प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, सपोर्ट और प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, बाय।